हाय दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो में हम एक वुडन टूल बनाएंगे जिसकी मदद से आप किसी भी वायर की इंसुलेशन को बहुत ही आसानी से रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसे कैसे बनाया जाता है। तो दोस्तों ये टूल बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले हमें एक वुडन का पीस चाहिए होगा, उसके बाद हमें एक कटर ब्लेड चाहिए होगा और आखिर में हमें 2 स्क्रू चाहिए होंगे जिसकी मदद से हम इसको एक जगह थमा सकेंगे। तो चलिए दोस्तों इसे बनाना शुरू करते हैं। My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in my dreams. जैसा कि आप लोगों ने देखा कि हमने जो वायर इंसुलेशन रिमूवर बनाया है वो बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। तो दोस्तों इससे आप किसी भी वायर की इंसुलेशन बहुत ही आसानी से उतार सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। तो जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।